एक कविता है जिसका हेडिंग है प्रेम एक लोरी है। प्रेम एक लोरी है, माँ जब गाती थी वैसी ही। हर उम्र में हर जगह साथ देती है माँ। वह दिखती है घर की हर वस्तु में, पुरानी डायरियों, एल्बमों, जतन से तहे किए रखे गर्म वस्त्रों में। बसंती हवा में बहती है माँ, कभी धूप में चमकती है, सपने में तो वह दिखती ही है। माँ कभी नाव में खेले जाती है, कभी नौकरी पर, कभी छुट्टा छोड़ देती है, बोल कहाँ कहाँ जाएगा। प्रेम में माँ हमेशा साथ रहती है। छोटी छोटी हथेलियों में छुपी माँ अपनी गर्माहट में मुझे खेलने देती है। वो ज़्यादा प्रेम करती है। प्रेम करते हुए मैंने माँ को कभी याद नहीं किया। प्रेम करते हुए माँ हमेशा मेरे साथ रहेगी। अंतिम, ये कविता मैं खासकर अपने मित्र सीरज सक्सेना को समर्पित करके पढ़ रहा हूँ। अंतिम, वह कौन सी लड़की होगी जिससे हम जीवन में अंतिम बार मिलेंगे। लगभग क्षणिक मुस्कान या दूर सड़क पर चलती अपने बीमार भाई का टिफिन ले जाती, पता नहीं कौन से। हो सकता है वह लाल फ्रॉक पहने हो या उसने अपने जुड़े में फूल लगा रखे हो, यह भी तो पता नहीं। हम जिसे अंतिम बार देखेंगे उसके विचार प्रेम के बारे में क्या होंगे। वाह वाह वाह। संभव है अंतिम लड़की आपसे कुछ बात कर ले, पूछ ले आपका नाम, और यह भी कि आपने जीवन में क्या किया है। जी, हमें यह भी पता नहीं पड़ेगा कि जो लड़की हम देख रहे हैं वह हमारे जीवन की अंतिम लड़की है। वह कभी नहीं जान पाएगी कोई उसे अंतिम बार देख रहा है। होगी जरूर कहीं ना कहीं एक लड़की जिसे जीवन में हम अंतिम बार देखेंगे। खिड़की की एक और सीरीज है, उसकी दूसरी कविता है। स्त्री नहीं, स्त्री की देह दिखती है खिड़की में। नीरव रात्रि के दूसरे प्रहर में वह प्रतीक्षा करती है किसी हाथ की जिसमें वह छुप जाए। कभी आता है शब्द लेकर, स्त्री की देह को सजा कर चला जाता है। कविता का शीर्षक है स्पर्श का समय। कुछ देर ठहरने के बाद विलीन हो जाते हैं मेरी उंगलियों के चिन्ह, पलक झपकते ही तुम्हारी पीठ पर। स्पर्श के बाद ही मिट्टी में उपजता है आकार। प्रेम ताप पाकर ठहर जाता है समय। कृतिका के प्रकाश में जैसे शिल्प अविराम प्रकाशमान, तुम्हारी थिरकन में फिर जीवित होता है समय। कविता बावली के लिए मेरी दूसरी कविता है खंडहर। इन खंडहरों का वर्तमान अपनी विभीषिका लिए बरसों पहले काल में समा चुका है इतिहास की तरह, जिस पर यह नदी अब भी बह रही है। प्रवासी तितली की तरह तुम कब से ठहरी हो इस सदी के बाहर, बदलती हुई इन खंडहरों के अर्थ, गढ़ती हो नया स्थापत्य अपनी उपस्थिति से। तुम यहाँ फैले अनंत विरह का श्रृंगार। कविता का शीर्षक है घर। कभी अपनी आवाज में प्रकट होती है वह, कभी दंड बनकर पूरी पृथ्वी पर बिखर जाती है धूप की तरह। कभी स्पर्श बनकर हृदय के भीतरी अंधकार को अपने तेज से भस्म करती है। कभी बालों के घने जंगल की भूल भुलैया में भटकती है वनीली बयार की तरह। कभी अपनी आँखों से सारी सृष्टि पर प्रश्न बनकर फैल जाती है, बहने लगती है नदी की तरह। कभी
अपने रंग में सब कुछ सोख कर टिटक जाती है होठों पर। वह अंतहीन गंतव्यों में चल रही है लगातार, उसकी देह अनेक रास्तों का घर है। कविता का शीर्षक है मिट्टी। मिट्टी को नहीं, आत्मा की नरमी को टटोलती है मेरी उंगलियां, गढ़ती हैं। खुली आंख से देखा एक स्वप्न, पकने के बाद देह जलती है लकड़ी पर। धुआं आकाश के वितान में रचता है एक धुंध और सूख जाता है। ऐसे देखता है एक कलाकार एक शिल्प। राकेश जी, ये जो कविता है बहुत पहले युवा दिनों में लिखी थी, जो दिल ही तो है किताब में आई है। ये कविता है बहुत छोटे से शब्दों में प्रेम को बताने की कोशिश है। फिजा बहार मौसम नज़ारा, फिजा बहार मौसम नज़ारा, मछली नदी रेत किनारा, पंछी पर्वत आकाश सितारा, गांव गली पंघट चौबारा, एहसास तन्हाई तसव्वुर रुस्वाई, एहसास तन्हाई तसव्वुर रुस्वाई, बेखुद में और अस्तुत। कविता बावली में अब मेरी एक और रचना, मेरी ही किताब दिल ही से तो है। इसका शीर्षक है हजार नगमे साथ लिए। हजार नगमे साथ लिए जिंदगी हजार जीता हूँ, हजार नगमे साथ लिए जिंदगी हजार जीता हूँ। बिखरा हूँ यहाँ वहाँ खंडर खंडर बीता हूँ, बिखरा हूँ यहाँ वहाँ खंडर खंडर बीता हूँ। हजार नगमे साथ लिए जिंदगी हजार जीता हूँ, बिखरा हूँ यहाँ वहाँ खंडर खंडर बीता हूँ। लुटा कारवां नगर नगर, लुटा कारवां नगर नगर, उठे भंवर लहर लहर। हाथों में जाम लिए प्यासे लब को सीता हूँ, हजार नगमे साथ लिए जिंदगी हजार जीता हूँ। राग नहीं कोई आस नहीं, राग नहीं कोई आस नहीं, साज नहीं कोई साथ नहीं। मैं अकेला तन्हा सा आस में अपनी जीता हूँ, हजार नगमे साथ लिए जिंदगी हजार जीता हूँ। तिल तिल सा हिया दिया, तिल तिल सा हिया दिया, अंदर अंदर जला किया। तिल तिल सा हिया दिया, अंदर अंदर जला किया। अंधेरे में धुएं सा उठकर आग में अपनी पीता हूँ, हजार नगमे साथ लिए जिंदगी हजार जीता हूँ। हजार नगमे साथ लिए जिंदगी हजार जीता हूँ। आवाज नहीं आती लेकिन बातें चलती रहती हैं, आवाज नहीं आती लेकिन बातें चलती रहती हैं। दिन में भी ख्वाबों की रातें चलती रहती हैं। एक अजब सिलसिला है इन दिनों, ना मिलकर भी उनसे मुलाकातें चलती रहती हैं। आवाज नहीं आती लेकिन बातें चलती रहती हैं। मैं अकेला अब कहाँ, साथ है उनका कारवां। मैं अकेला अब कहाँ, साथ है उनका कारवां। आते जाते अक्सर पल पल यादें चलती रहती हैं। आते जाते पल पल अक्सर यादें चलती रहती हैं। आवाज नहीं आती लेकिन बातें चलती रहती हैं। धूप सुकून देती है, धूप सुकून देती है, बड़ा जुनून देती है। अब तो बिन सावन ही बरसातें चलती रहती हैं। आवाज नहीं आती लेकिन बातें चलती रहती हैं। जाना अब तुम न जाना, भले दूर से साथ निभाना। जाना अब तुम न जाना, भले दूर से साथ निभाना। हो मुकम्मल मोहब्बत, फरियादें चलती रहती हैं। आवाज नहीं आती लेकिन बातें चलती रहती हैं। दिन में भी ख्वाबों की रातें चलती हैं। बहुत अच्छी कविता है।